إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة حق التبليغ أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور خواتین اسلام, آدم کی بیٹیاں اس سیریز میں آج پھر آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آپ کو یاد ہوگا کہ اس سیریز کی پچھلی نشستوں میں ہم نے آپ کو بتایا تھا ماں کا کردار. ہم نے گفتگو کی تھی بیوی کے کردار کے تعلق سے. آج ہمیں آپ کو بتانا ہے کہ بہن کا بھی ایک کردار ہوتا ہے. یہ بہن اپنے بھائیوں کے لیے اس سماج میں رہتے ہوئے کچھ رول ادا کر سکتی ہے, سماج سدھار میں حصہ لے سکتی ہے. لیکن پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اور بہن کے رشتوں کی اہمیت کیا ہے. ایک واقعہ مجھے یاد آتا ہے جو تاریخ میں درج ہے کہ ایک بار ایک خاتون کے تین رشتہ دار, جن میں ایک شوہر, ایک بیٹا اور ایک بھائی تھے, انہیں کچھ لوگوں نے گرفتار کر لیا, یرغمال بنا لیا. اس خاتون نے بڑی منت سماجت کی, یہی مرد حضرات ہمارے گھر کے کمانے والے ہیں, انہیں پر ہماری زندگی گزر رہی ہے, انہیں چھوڑ دیجئے, انہیں آزاد کر دیجئے. لیکن جن لوگوں نے ان تینوں حضرات کو, اس خاتون کے بیٹے, ان کے شوہر اور ان کے بھائی کو گرفتار کیا تھا, وہ کہنے لگے, اے خاتون, آپ کی التجا پر ان تینوں میں سے ہم کسی ایک کو چھوڑنے پر راضی ہیں. آپ جس کا چاہو انتخاب کر لو, صرف ایک انسان کو ہم آزاد کریں گے. کہو تو آپ کے بیٹے کو چھوڑ دیا جائے, آپ کی منشا ہو تو آپ کے شوہر کو آزاد کر دیا جائے, اور اگر چاہتی ہو تو بھائی کو آزاد کیا جا سکتا ہے, لیکن کسی ایک ہی کو آزاد کیا جائے گا. ناظرین کرام, ذرا غور فرمائیے, اس خاتون نے کس کو چنا, کس کو آزاد کروایا, بیٹے کو, شوہر کو؟ نہیں, اگر اس نے کسی کا انتخاب کیا تو وہ اس کا بھائی تھا. اس نے بڑے ادب سے ان لوگوں سے کہا کہ اگر آپ تین میں سے ایک کو آزاد کرنا چاہتے ہو تو مجھے میرا بھائی سونپ دو. اس خاتون سے پوچھا گیا, اے بڑی بی, آخر تیرا بیٹا بھی تو ہے, تو نے اپنا بیٹا کیوں نہ آزاد کرایا؟ تمہارے شوہر بھی تو ہیں, تم انہیں بھی آزاد کرا سکتے تھے. اس خاتون کا جواب تھا کہ میں ایک نوجوان خاتون ہوں, میری دوسری شادی ہو سکتی ہے, مجھے شوہر مل سکتا ہے, اور اگر شادی ہوئی تو اللہ تعالیٰ ہمیں بچوں سے بھی نوازے گا. اللہ سے امید ہے مجھے بیٹے بھی مل جائیں گے, بیٹیاں بھی مل جائیں گی. لیکن یہ بھائی جس کو میں نے چنا ہے, ذرا بتاؤ کیا بھائی بھی کہیں مل سکے گا؟ یہی وجہ ہے کہ میں نے اپنے بھائی کو چنا ہے اور اسے آزاد کرایا ہے. خواتین اسلام, یہ ہے بھائی اور بہن کے رشتوں کی اہمیت. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, بھائی نے تو بہن کی دفاع میں قسم کھا لیا اور اللہ رب العالمین نے اس کی قسم پوری بھی کر دی. بھائی کی محبت اپنی بہن سے کس قدر گہری ہوتی ہے, یہ واقعہ جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں کسی اور کا نہیں, یہ حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت ربیعہ بنت نظر کا ہے. وہ بھی صحابیہ ہیں رضی اللہ عنہا و ارضاہا. یہ واقعہ امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں نقل کیا ہے 2703 نمبر کی حدیث میں. واقعہ یہ ہے کہ ایک بار دو خواتین میں جھگڑے ہو گئے, آپس میں لڑ گئیں. ان میں سے ایک خاتون حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھیں, جن کا نام ہے ربیعہ بنت نظر رضی اللہ عنہا وارضاہ. ان سے لڑائی ہو گئی ایک خاتون کی,
इत्तेफाक से इस लड़ाई में रुबैये बिनते नज़र के हाथों से दूसरी खातून के दांत टूट गए। मामला अदालत नबी में पहुंच गया। अल्लाह के रसूल फैसला फरमाइए। आपने कहा अल-क़िसास अल-क़िसास, यह ऐसा मामला है जिसमें बदला लिया जा सकता है। जिसका दांत टूटा है अगर वो माफ़ कर दे, तावान ले ले, तो कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन अगर वो बदला लेना चाहे तो उसके बदले में दांत तोड़े जा सकते हैं उस इंसान के जिसने दांत तोड़ा है। बहुत परेशान हुए हज़रत अनस बिन नज़र, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, अल्लाह के रसूल, क्या मेरी बहन रुबैये बिनते नज़र का दांत तोड़ दिया जाएगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिस खातून का दांत टूटा है अगर वो खातून तावान और दियत लेने पर राज़ी न हो या उसके वरसा राज़ी न हो तो जाहिर सी बात है कि बदला ही दिलाया जा सकता है और बदले में दांत ही तोड़े जाएंगे। ऐसे में रुबैये बिनते नज़र के भाई हज़रत अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कसम खाई और कसम खा करके कहा, अल्लाह की कसम, मेरी बहन का दांत नहीं टूटेगा। नाज़रीन किराम, क्या हज़रत अनस बिन नज़र को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कबूल नहीं थी? क्या शरीयत का कानून वो मानने वाले नहीं थे? यकीनन वो मानने वाले थे, लेकिन उन्होंने देखा कि इस मामले में एक दूसरी राह भी है। जिसका दांत टूटा है वो लोग अगर माफ़ कर दें, तावान ले ले, दियत कबूल कर ले, तो मेरी बहन का दांत टूटने से बच जाएगा। एक नेक आदमी थे, हज़रत अनस ने कसम खा ली कि अल्लाह की कसम, मेरी बहन का दांत नहीं टूटेगा। उनकी कसम जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनी तो आपने कहा, अनस, तुमने कसम खा लिया है, अच्छा ठीक है, जाओ जाओ उस खातून के घर जिसका दांत टूटा है और उसके वरसा से मिलो, उनसे कहो क्या वो तावान लेने पर, क्या वो दियत लेने पर राज़ी हैं? अगर वो राज़ी हो जाते हैं ऐसे सूरत में तुम्हारी बहन के दांत टूटने से बच जाएंगे। ये उम्मीद लेकर हज़रत अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाहु अन्हु व अर्दा उस खातून के घर गए जिसका दांत इनके बहन की वजह से, इनके बहन के हाथों से टूटा था, और उनके वरसा और औलिया से अर्ज़ किया कि अगर आप चाहें तो दियत ले लें, तावान हम देने के लिए तैयार हैं, और इस तरह हमारी बहन का दांत टूटने से बच जाएगा और आपको दियत मिल जाएगी। इत्तफाक से हज़रत अनस बिन नज़र के कहने पर उस खातून के घर वाले राज़ी हो गए, चलो ठीक है, दियत दे दो, तावान अदा कर दो, हम बदला नहीं लेंगे, दांत नहीं तोड़ेंगे तुम्हारी बहन का। बहुत खुश हुए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरी कसम पूरी कर दी। आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। सही बुखारी में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना कि जिस खातून का दांत टूटा है उसके वारिसों ने माफ़ कर दिया, दियत लेने पर राज़ी हो गए, आपकी ज़बान से जुमला अदा हुआ, इन्ना मिन इबादिल्लाह मन लौ अक्समा अलल्लाह लअबर्रहू, कि बेशक अल्लाह के बंदों में से कुछ ऐसे नेक लोग हैं कि अगर वो अल्लाह पर कसम खा लें तो अल्लाह ताला उनकी कसम को पूरी कर देता है। नाज़रीन किराम, आपने देखा, एक भाई ने अपनी बहन को बचाने के लिए उसके दिफा में कसम तक खा ली और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे पूरा फरमा दिया। ये है बहन और भाई के रिश्तों की अहमियत। लेकिन आज हमारे माशरे में न भाई बहन की कदर करता है, न बहनें अपने भाइयों की कदर को पहचानती हैं। कहीं नाराज़ हैं कि भाइयों ने जहेज का इंतज़ाम नहीं किया, कहीं नाराज़ हैं कि भाइयों ने हमारे मुतालबे पूरे नहीं किए, कहीं पर भाई नाराज़ हैं। बहन इतना सारा सामान हमारे घर से लेकर चली गई, भाई इसलिए नाराज़ है, अब्बू ने विरासत का जो हक था वो बहन को दे दिया है, उसके नाम की वसीयत लिख दी है, भाई नाराज़ है इसलिए कि बहन अपना वरसा उनके घर छोड़ने पर राज़ी नहीं हुई। क्या ये बातें एक इस्लामी सोसाइटी की हैं? क्या ये बातें एक इस्लामी घराने की हैं? नहीं मेरे भाइयों। इसलिए मैं आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश करूंगा, यकीनन हमारा रिश्ता आपस में भाई का है, बहन का है। हम भाइयों को चाहिए कि अपनी बहनों के रिश्ते को जानें, बहनों को चाहिए कि भाइयों के रिश्तों की अहमियत को पहचानें। इस तरह एक दूसरे की कदर करेंगे और
उसी अंदाज में जी सकेंगे जैसे सहाबा और सहाबियात जिया करते थे। आइए अब मैं आपको बताना चाहूँगा इस बहन का किरदार क्या हो सकता है, समाज और सोसाइटी में ये कौन सा रोल प्ले कर सकती है, कौन सा किरदार निभा सकती है। मुझे कहने दीजिए, बहनें अगर तैयार हों तो ये अपने भाइयों की इस्लाह कर सकती हैं, उन्हें बुरी आदतों से रोक सकती हैं, भलाई की डगर पर लगा सकती हैं। ये दावा बग़ैर दलील के नहीं है। आइए मैं आपको एक वाक़या सुनाऊँ जिसमें आपको दलील नज़र आएगी कि किस तरह एक बहन ने अपने भाई की इस्लाह की, अपने भाई के फ़िक्र को मोड़ा और इस तरह से भाई को एक ऐसे नेक काम के लिए तैयार कर लिया शरीयत में जो चीज़ कारे सवाब है। ये वाक़या इत्तेफ़ाक़ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह ताला अन्हा, जो उमर बिन ख़त्ताब की बेटी हैं, उनका है और उनके भाई अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा का है। इस वाक़े को इमाम शाफ़ई ने अपनी किताब मुसनदुल इमाम शाफ़ई किताबुन निकाह बाबु तरगीब फ़िज़्ज़वाज में नकल किया है। हदीस नंबर 31 है, 31। हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आपके अज़वाज मुतहरात में से हैं। उन्हें पता चला कि मेरे भाई अब्दुल्लाह जो जवानी की दहलीज़ पर कदम रख चुके हैं, वो एक आबिद और जाहिद इंसान हैं, अल्लाह की इबादत में उनकी उम्र कटी जा रही है और ऐसा लगता है कि शायद उन्हें शादी की रग़बत नहीं। बाज़ अल्फाज आते हैं, अराद अब्दुल्लाह अल्ला यनकह। हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भाई अब्दुल्लाह बिन उमर ने शादी ना करने का इरादा कर लिया। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पता चला, आई अपने भाई अब्दुल्लाह बिन उमर को बुलाया, रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा, अब्दुल्लाह हमने सुना है कि तुम शादी में रग़बत नहीं रखते हो। तज़व्वुज अब्दुल्लाह, हफ्सा कहती हैं रज़ी अल्लाह अन्हा, तज़व्वुज अब्दुल्लाह, तज़व्वुज अखी, फ़इन वुलिद लक वलदुन व आशा बादक दालक। मेरे भाई अब्दुल्लाह शादी कर लो, इसलिए किसका फ़ायदा है अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शादी के बाद आपको औलाद अता फरमाई, ये औलाद अगर आपके बाद ज़िंदा रही तो ये औलाद आपके लिए सदक़े जारिया होगी, ये हाथ उठाकर दुआएं करेगी और इसकी दुआओं का फ़ायदा आपको पहुंचेगा। मेरे भाई अब्दुल्लाह शादी कर लो। फतज़व्वज अब्दुल्लाह, हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो अब्दुल्लाह बिन उमर की बहन है, उनके कहने पर अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शादी कर ली। नाज़रीन किराम, इससे आप बिल्कुल ये बात मत समझिएगा कि अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नऊज़ु बिल्लाह नबी की सुन्नत में रग़बत नहीं थी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में तो ये बात आती है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी से छोटी सुन्नतों पर भी अमल करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन इस्तता मिनकुमुल बाअता फलयतज़व्वज, कि जिस आदमी को भी ताकत है यानी वो बीवी के हक़ बिस्तर को अदा कर सकता है, वो बीवी को खिला पिला सकता है, वो बीवी को घर में रख सकता है, इंतज़ाम कर सकता है, उसे चाहिए कि वो शादी कर ले। नबी की सुन्नत है, यानी अगर कोई नबी की सुन्नत पर अमल करेगा सवाब पाएगा। तो बहरहाल अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो इस सुन्नत के मुनकिर नहीं थे, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ वर्जी करना चाहते थे। बात सिर्फ इतनी थी कि वो एक आबिद व जाहिद इंसान थे, अल्लाह की इबादत में उनकी ज़िंदगी गुजरती जा रही थी, जबकि उनका अपने आप पर कंट्रोल भी था और वो इस तरह के किसी गुनाह में वाक़े होने से अपने आप को बचा रहे थे। लेकिन हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो उनकी बहन है, उनके याद दिलाने पर अब्दुल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर भी अमल किया, उन्होंने शादी कर ली। कि आज हमारी बहनें अपने भाइयों की इस्लाह नहीं कर सकती? कितने भाई हैं जो कॉलेज जाते हैं, बहनों को पता है कॉलेज की बाउंड्री में क्या क्या फितने हैं, बहनों को पता है कि हमारा भाई कॉलेज से आने के बाद भी ये 10-10, 12-12 बजे रात में घर से बाहर रहता है, रोडों के चक्कर लगाता है, गली कूचों में घूमता है, लेकिन इसके बावजूद किसी बहन की ज़बान नहीं खुलती, भाई शादी कर लो, इधर उधर गली कूचों में मत फिरो, नबी की सुन्नत पर अमल कर लो। जाओ, नबी की सुन्नत तुम्हें तालीम से नहीं रोकती, तुम्हें कॉलेज जाने से नहीं रोकती, तुम्हें हायर एडुकेशन लेने से नहीं रोकती, शादी कर लो, बहुत सारे फितनों से बच जाओगे। मेरी बहनों, आप ये किरदार निभा सकती हो, इसलिए कि हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने भाई के साथ ये किरदार निभाया है। इसी तरह एक बहन दूसरे बहन की भी इस्लाह कर सकती है, ये बहन का किरदार है।
आज भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी बहनें समाज और सोसाइटी में हैं जो ख़ुद अल्लाह की नेक बंदियाँ हैं, इबादत गुजार हैं, तहज्जुद गुजार हैं, नमाजी हैं, पढ़ी लिखी हैं, दूसरों के भी इस्लाह की फ़िक्र रखती हैं, अपनी बहनों की इस्लाह किया करती हैं। आइए इसी तरह का एक वाक़या मैं आपको सुनाऊँ। ये वाक़या भी अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर का है, जिसे तबक़ात इब्न साद में अल्लामा इब्न साद ने जिल्द नंबर 8 के अंदर नकल किया है, सफ़ा नंबर 72 है। वाक़या ये है, हज़रत अलकमा बिन अबू अलकमा कहते हैं, मेरी अम्मी मुझसे बयान कर रही हैं। क्या बयान कर रही हैं? कि मैं एक दिन अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में थी कि इतने में आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की भतीजी अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर की बेटी हज़रत हफ्सा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर आई। वअलैहा खिमारुन रकीक, और हज़रत हफ्सा बिनत अब्दुर्रहमान के सर पर एक बारीक जालीदार दुपट्टा था। अम्मा आयशा ने देखा, गुस्सा हो गई, उनकी गैरत जाग उठी। फशक्कत हा आयशतु व कसत हा खिमारन कसीफा। अल्फाज ये हैं कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने गुस्से की हालत में उस दुपट्टे को लेकर उसे तार तार कर दिया, फाड़ डाला, इसलिए कि वो जालीदार था। यशक्कु अन जैबिहा, इस कदर जालीदार था कि उसके अंदर से गरीबान झलक रहा था, यानी वो चीज़ें जिनका छुपाना ज़रूरी है, जो सत्र में दाखिल हैं, वो चीज़ें ज़ाहिर हो रही थीं उसके बारीक होने की वजह से। अम्मा आयशा ने उस दुपट्टे को निकाला, उनके सर से उतारा, उसको तार तार कर डाला, फाड़ डाला, और क्या किया? वकसत हा खिमारन कसीफा, उनको एक दबीज़ और मोटा दुपट्टा जो उनके घर में था उसे ओढ़ा दिया और कहा, ऐ अबू बकर की पोती, ऐ मेरे भाई अब्दुर्रहमान की बेटी, क्या तुझे नहीं मालूम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह नूर में क्या फ़रमाया है? अल्लाह ने अपने नबी को सूरह नूर में फ़रमाया, वकुल लिलमुमिनात यग़ज़ुज़्ना मिन अबसारिहिन्ना वयहफ़ज़्ना फ़ुरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा वलयज़रिबना बिख़ुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना। ऐ नबी, मोमिना औरतों से कह दो कि वो अपनी निगाहें नीची रखा करें, अपने शर्मगाहों की हिफाजत करें और अपने ज़ेब व ज़ीनत को दूसरों के लिए ज़ाहिर करती हुई न फिरें, हाँ मगर वो जो ख़ुद से ज़ाहिर हो जाए। वलयज़रिबना बिख़ुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, और चाहिए कि वो अपने पल्लुओं को अच्छी तरह अपने गरीबान पर डाल लिया करें, पर्दा कर लिया करें। ऐ हफ्सा, ऐ मेरी भतीजी, क्या तुझे ये आयत पता नहीं है? तो अबू बकर की पोती है, मेरे भाई की बेटी है, तुझे शर्म नहीं आती? ये ले इस अंदाज का मोटा और दबीज़ दुपट्टा ओढ़ाकर, ताकि पर्दा हो। किसका किरदार है? किसी बहन का किरदार है। किसके लिए? दूसरी बहन के लिए। क्या आज हमारी बहनें ये किरदार निभाने के लिए तैयार हैं? आज तो मामला ये है कि आवा का आवा ख़राब है। कौन सी खातून है जो दबीज़ और मोटे दुपट्टे को पसंद करती हो? इल्ला माशाअल्लाह। मार्केट में जाइए, हमारी यही बहनें, हमारी यही ख़वातीन जब मार्केट में जाती हैं कपड़े ख़रीदने के लिए, तो उन्हें वही जोड़ा पसंद आता है जिसका दुपट्टा जालीदार हो, उन्हें वो जोड़ा पसंद आता है जिसके कफ और आस्तीन जालीदार हो, उन्हें वो जोड़ा पसंद आता है जिसका गरीबान खुला हुआ हो। मेरी बहनों, क्या ये इस्लामी लिबास है? मेरी माओ, क्या ये इस्लाम का तकाजा है? अगर नहीं है तो क्या आपने कभी गौर किया कि हम इस्लाम के कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रही हैं? हम खुद अपने घर की ख़वातीन को ये जालीदार दुपट्टे वाले कपड़े ख़रीदती हैं, ये जालीदार आस्तीन वाले कपड़े ख़रीदती हैं, और बाद में हमारी यही बेटियाँ बड़ी होकर जब ये मिजाज लेकर मार्केट में जाती हैं तो यही जालीदार दुपट्टे, यही जालीदार कपड़े उनको नज़र आते हैं, और फिर घर में शिकायत होती है। बड़ी बूढ़ियाँ कहती हैं, देखो मेरी बेटी मनमानी कर रही है। बड़ी बी, आपने बचपन में उनको आदत डाली, आपने बचपन में उनको इस्लामी लिबास नहीं पहनाया, इसलिए आज वो जालीदार की आदि हो गई है। काश हमारी बड़ी बूढ़ियाँ, हमारे घर की ख़वातीन अपनी ज़िम्मेदारी को महसूस करती और वो लिबास व पोशाक के सिलसिले में भी खुद हिजाब व निकाब में रहकर इस्लामी लिबास पहनकर उनके सामने प्रैक्टिकल लाइफ में उतर कर आती और बताती कि ये इस्लामी लिबास है जो तुम्हें भी पहनना चाहिए।
तो इसका असर कुछ और होता। मेरी बहनों, मेरे कहने का मकसद ये है कि एक बहन अपना किरदार इस अंदाज में भी निभा सकती है कि वो अपने बहनों की इस्लाह करे, जहाँ कमी देखे, कोताही देखे, उसकी इस्लाह के लिए ज़बान खोले। हाथ से रोक सकती है तो हाथ से रोके, ज़बान से रोक सकती है तो ज़बान से इस्लाह की कोशिश करे, जैसे आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने किया है। बातें और भी हैं लेकिन वक्त हो गया है, इसलिए मैं आज यहीं पर रुकूंगा। वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में फिर मैं ये दिलचस्प बातें लेकर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।